हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम लोग स्नीजिंग का हिंदी में क्या मतलब होता है जानेंगे। स्नीजिंग का हिंदी मीनिंग छींक, छींक आना, छींक मारना या छींकना होता है। स्नीजिंग वर्ड का सेंटेंस का एग्जाम्पल से इसको अच्छी तरह समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, टू मच स्नीजिंग इज आल्सो ए सिम्टम ऑफ द कोरोना वायरस। इसका हिंदी अनुवाद हुआ, ज़्यादा छींक आना भी कोरोना वायरस का एक लक्षण है। सेकेंड एग्जाम्पल है, बी श्योर टू कवर योर माउथ एंड नोज विथ ए हैंड कर्चिप वाइल कॉफिंग और स्नीजिंग। इसका हिंदी अनुवाद हुआ, खांसते या छींकते समय अपने मुंह और नाक को रुमाल से अवश्य ढकें। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और भी इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।